ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى النبي صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون تمام قسم کی حمد و ثنا بزرگی کبریائی بڑائی تعریف اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زیبہ ہے جو اکیلا تنہا پوری انسانیت پوری کائنات کا خالق مالک رازق مدبر و پالنہار ہے بعدہ درود ہو سلام کا نزول ہو تمام انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام پر جنہوں نے اپنی اپنی قوموں تک اپنی اپنی امتوں تک اللہ رب العالمین کے پیغام کو توحید کو منعن پہنچا دیا بالخصوص امام الاولین امام الآخرین امام القبلتین امام الحرمین امامنا فی الدنیا امامنا فی الآخرہ میرے اور آپ کی دلوں کی بہار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد محترم حاضرین جمعہ آج کے اس خطبہ جمعہ کا موضوع جمعہ کے آداب محترم حاضرین جمعہ آج ہم اپنے معاشرے میں دیکھتے ہیں اپنی سوسائٹی میں دیکھتے ہیں بہت سارے لوگ اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں اپنے آپ کو مومن کہتے ہیں اپنے آپ کو ایمان والا کہتے ہیں اپنے آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والا کہتے ہیں لیکن جب ہم ان کے حالات کو دیکھتے ہیں ان کے اندر ان کے ایمان کو دیکھتے ہیں یا دین سے ان کی محبت کو اگر ہم دیکھنا چاہتے ہیں ہم دیکھتے ہیں کہ انہوں نے اپنی زندگی کے 40 سالہ 50 سالہ 25 سالہ زندگی گزار دی لیکن انہیں پتہ ہی نہیں ہے انہیں معلوم ہی نہیں ہے کہ جمعہ کے کیا آداب ہے جمعہ کے کیا آداب ہے جس کا جمعہ کے دن لحاظ رکھنا چاہیے جس کا جمعہ کے دن خیال رکھنا چاہیے پتہ ہی نہیں ہے 40 سالہ زندگی ایسے ہی گزار دی 50 سالہ زندگی ایسے ہی گزار دی اپنی پوری عمر اسی طرح سے ہم نے گزار دی لیکن پتہ ہی نہیں ہے کہ جمعہ کے کیا آداب ہوتے ہیں جس کا جمعہ کے دن ہمیں لحاظ رکھنا ہوتا ہے جس کا جمعہ کے دن ہمیں خیال رکھنا ہوتا ہے پتہ ہی نہیں ہے آئیے آج کے اس خطبہ جمعہ میں ہم اسی بات کو جاننے کی کوشش کریں گے کہ جمعہ کے کیا آداب ہے جس کا جمعہ کے دن ہمیں خیال رکھنا ہے جس کا جمعہ کے دن ہمیں لحاظ رکھنا ہے محترم سامعین اکرام جیسا کہ ہم تمام لوگ اس بات سے بخوبی واقف ہے کہ شریعت کی نگاہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ میں جمعہ کی بڑی اہمیت ہے جمعہ کی بڑی فضیلت ہے ہم جانتے ہیں اللہ رب العالمین نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو پیدا فرمایا تو وہ دن کون سا دن تھا وہ جمعہ کا دن ہی تھا جب حضرت
अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत में दाखिल किया, वो दिन कौन सा दिन था? वो जुमा ही का दिन था। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से निकाला, वो कौन सा दिन था? वो जुमा ही का दिन था। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को ज़मीन पर भेज दिया, वो दिन कौन सा दिन था? वो जुमा ही का दिन था। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अपने गुनाहों की, अपनी कोताहियों की मुआफ़ी मांगी, तौबा की, वो दिन कौन सा दिन था? वो जुमा ही का दिन था। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम इंतकाल कर गए, वो दिन कौन सा दिन था? वो जुमा ही का दिन था। हम जानते हैं, हमारा अकीदा है, हमारा ईमान है, क़यामत जिस दिन कायम होगी वो जुमा ही का दिन होगा। जिस दिन सूर में फूका जाएगा, सूर में फूक मारी जाएगी, वो दिन कौन सा दिन होगा? वो जुमा ही का दिन होगा। ये तमाम बातों, इन तमाम बातों से, इन तमाम तारीख़ी बातों से हमें ये पता चलता है, हमें ये मालूम होता है कि शरीयत की निगाह में, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह में जुमा की बड़ी अहमियत है, जुमा की बड़ी फजीलत है। हम जानते हैं कि जुमा के दिन अगर कोई बंदा जुमा के आदाब का ख्याल रखता है, जुमा के आदाब का लिहाज रखता है, तो ये जुमा का दिन उसके बख्शिश का दिन हो सकता है, उसके लिए बशारत का दिन हो सकता है, उसके जन्नती होने का दिन हो सकता है। आइए मैं अपनी असल बात की तरफ आता हूँ, अपने असल मौजू की तरफ आता हूँ। जुमा के आदाब में से एक अदब ये है कि हमें जुमा के दिन मस्जिद में अजान से पहले पहुँचना चाहिए। मस्जिद में हमें जुमा के दिन इमाम के खुतबा देने के लिए जब वो मेंबर पर खड़ा होता है, अजान देने के लिए जब मौज़न खड़ा होता है, उससे पहले हमें मस्जिद में पहुंचना चाहिए। हम जानते हैं, बड़ी ही मुफस्सल हदीस है जिसका तर्जुमा आप तमाम लोग जानते हैं कि जो शख्स मस्जिद में पहले आता है उसे ऊँट का सवाब मिलता है, उसके बाद जो आता है उसे गाय के कुर्बानी का सवाब मिलता है। उसी तरह फजीलतें कम होती होती आती हैं। जब इस अहादीस को हम जब देखते हैं, हम सोचते हैं, तो हमें मालूम होना चाहिए, हमें गौर करना चाहिए कि अगर हम ये फजीलत हासिल करना चाहते हैं, ये मकाम हासिल करना चाहते हैं, ऊँट की कुर्बानी का, गाय की कुर्बानी का, बकरे की कुर्बानी का, मुर्गी की कुर्बानी का, अगर हम ये सवाब हासिल करना चाहते हैं, ये शर्फ हासिल करना चाहते हैं, तो हम लोगों को चाहिए कि हम जुमा के दिन मस्जिद में मुअज्जिन के अजान देने से पहले दाखिल होना चाहिए। एक और बात आप लोगों को मालूम होना चाहिए, जो बंदा मस्जिद में अजान देने से पहले, के खुतबा देने खड़े मेंबर पर खड़ा होने से पहले मस्जिद में दाखिल होता है, मस्जिद में आता है, उसके लिए एक और खुशखबरी की बात है, उसके लिए एक और बशारत की बात है। वो क्या है, आइए जानने की कोशिश करते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तक़ऊदुल मलाइकतु यौमुल जुमुअति अला अबवाबिल मसाजिद माअहुमुस सुहुफ यक्तुबूनन नास फइज़ा खरजल इमाम तुवियतिस सुहुफ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया कि जुमा के दिन फरिश्ते जो है मस्जिद के दरवाज़े पर बैठ जाते हैं, मस्जिद के दरवाज़े पर बैठ जाते हैं, अला अबवाबिल मसाजिद माअहुमुस सुहुफ, उनके पास सुहुफ होते हैं, उनके पास रजिस्टर होते हैं, यक्तुबूनन नास, जिसमें वो लोगों के नाम लिखते हैं, जो लोग जल्दी आते हैं उनके नाम लिखे जाते हैं। नाम कब तक लिखते हैं? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात की भी वजाहत कर दी, फ़ैदा खरजल इमाम, इमाम जब खुतबा देने के लिए मेम्बर पर खड़ा हो जाता है तो वो क्या करते हैं, तुयति सुहुफ, अपने सहीफ़ों को, अपने रजिस्टरों को बंद कर देते हैं। अगर आप चाहते हैं, अगर आपकी ये ख्वाहिश है, अगर आपकी ये तमन्ना है कि आपका नाम जुमा के दिन फरिश्ते अपने रजिस्टर में दर्ज करें, आपका नाम फरिश्ते रजिस्टर में लिखे, तो आप लोगों को चाहिए कि मस्जिद में अजान देने से पहले, मस्जिद में इमाम के मेम्बर पर खड़े होने से पहले, आपको मस्जिद में दाखिल होना चाहिए। ये था जुमा के आदाब में से एक अदब जिसका हम लोग ख्याल नहीं रखते। हम मस्जिद में कब पहुंचते हैं? आज जिस माशरे में हम रहते हैं, अपने माशरे की मस्जिद में देखते हैं, अपने सोसाइटी की मस्जिद में देखते हैं, लोग मस्जिद में कब दाखिल होते हैं? जब खुतबा ख़त्म होने को 5 मिनट होता है। हम मस्जिद में कब दाखिल होते हैं? जब जमात खड़ी हो चुकी है। हम समझते हैं कि जुमा के दिन सिर्फ जुमा की नमाज़ पढ़ लेना ही काफ़ी होता है, बिल्कुल नहीं। जुमा के दिन जुमा के खुतबे में हाजिर होना, जुमा के खुतबे को खामोशी से सुनना, ये हम तमाम लोगों पर लाजिम है, ज़रूरी है। आइए जुमा के आदाब में से एक अदब जिसका हम लोग ख्याल नहीं रखते, या यूँ कहिए जिसमें हम कोताही करते हैं, वो क्या है? वो है कसरत से दरूद पढ़ना चाहिए। मैं ये नहीं कहता कि आप जुमा के दिन ही कसरत से दरूद पढ़िए,
बल्कि आप आम दिनों में भी कसरत से दरूद पढ़ना चाहिए। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुमा के दिन कसरत से दरूद पढ़ने का हमें हुक्म दिया है, हमें ये तालीम दी है। लेकिन जिस माशरे में हम रहते हैं, जिस सोसाइटी में हम रहते हैं, हम देखते हैं हमारी जुमा का दिन कैसे होता है, हमारा जुमा का दिन कैसे गुज़रता है। आधा दिन हम सिर्फ नहाने में और दूसरी ज़रूरियात ज़िंदगी में ही गुज़र जाता है। मस्जिद में पहुंचते हैं ना तो हमें तस्बीह पढ़ने का मौका मिलता है, ना दरूद शरीफ पढ़ने का मौका मिलता है, ना सूरतुल कहफ पढ़ने का हमें मौका मिलता है। हम पहुँचते तो ऐसे वक्त है जब इमाम खुतबा देकर खुतबा ख़त्म हो जाता है या मस्जिद में नमाज शुरू हो चुकी होती है, ऐसे वक्त में हम पहुंच जाते हैं। आप लोग कितनी बड़ी बशारत से, कितनी बड़ी सआदत से, आप कितनी बड़े अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से मिलने वाले इनाम से आप महरूम हो रहे हैं। आप लोगों को पता ही नहीं है कि अगर आप दरूद शरीफ का अहतमाम करेंगे, आप दरूद शरीफ को पढ़ेंगे, आपकी ज़िंदगी में कैसी खुशहाली आएगी, आपकी ज़िंदगी में कैसे बरकत आएंगे, आप लोगों को अंदाज़ा ही नहीं है। आइए यही जानने की हम कोशिश करते हैं। अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन आपके दर्जात को बुलंद करे, अगर आप चाहते हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन आपके मकाम को बुलंद करे, आपके मर्तबे को बुलंद करे, तो आप लोगों को चाहिए कि आप जुमा के दिन कसरत से दरूद पढ़े। जैसा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया, कतबल्लाहु बिहा अशरा हसनात। अगर कोई बंदा ये चाहता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे बे इंतहा नेकियों से नवाजे, उसे बे इंतहाई सवाब से नवाजे, तो उसे चाहिए कतबल्लाहु बिहा अशरा हसनात, उसे चाहिए कि वह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ज़्यादा से ज़्यादा दरूद पढ़े, कसरत से दरूद पढ़े। पढ़ेगा तो क्या होगा, अशरा हसनात, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे नेकियों से नवाज देंगे। अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन आपके गम को दूर कर दे, आपकी तकलीफ़ को दूर कर दे, आपके परेशानी को दूर कर दे, तो क्या करना चाहिए, कसरत से दरूद पढ़िए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया, इदा तुक्फी हुम्मुका, अगर आप कसरत से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजेंगे, आपके गम दूर हो जाएंगे, आपकी परेशानी दूर हो जाएगी। यही नहीं, बहुत सारे लोग ये शिकवा करते हैं, ये शिकायतें करते हैं कि हमारे ज़िंदगी में परेशानी है, हमारे ज़िंदगी में रंज है, हमारे जिंदगी में गम है। हम जब भी अल्लाह से दुआ मांगते हैं, दुआ कबूल ही नहीं होती, है ना? ऐसा बहुत सारे लोग शिकायतें करते हैं, उनकी ये परेशानी होती है। अगर आप चाहते हैं कि आपकी दुआएं कबूल हो, आप चाहते हैं आपकी ज़िंदगी से गम, परेशानी, तकलीफ, रंज ख़त्म हो जाए, आप ज़्यादा से ज़्यादा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजिए, कसरत से दरूद पढ़िए। आपकी ज़िंदगी में चैन आएगा, आपकी ज़िंदगी में सुकून आएगा। जब कभी भी आप अल्लाह रब्बुल आलमीन के बारगाह में हाथ उठाएँगे, फ़ौरन अल्लाह रब्बुल आलमीन दुआ को कबूल करेगा। जैसा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया, फ़इन्नहु अजदरा अन यजहा औ मुसीबत, कि जिस शख्स को रंज है, जिस शख्स को कोई मुसीबत लाहक है या ये परेशानी है कि उसकी दुआ कबूल नहीं हो रही है, तो उसे चाहिए कि कसरत से दरूद पढ़े। इसी तरह अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में आपका मकाम बुलंद हो, आपका मर्तबा बुलंद हो, आपकी इज्जत हो, तो आप लोगों को चाहिए आप कसरत से दरूद पढ़िए, कसरत से दरूद पढ़िए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वरुफ़ियत लहू अशरा दरजात, जो इंसान अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसरत से दरूद पढ़ता है, रुफ़ियत लहू अशरा दरजात, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके दरजात को बुलंद कर देते हैं। अगर आप चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन आपके गुनाहों को बख्श दे, आपके अल्लाह रब्बुल आलमीन आपके गुनाहों को माफ़ कर दे, आपको अल्लाह रब्बुल आलमीन बख्श दे, अगर आपकी ये तमन्ना है, आपकी ये ख्वाहिश है, तो आप लोगों को चाहिए कसरत से दरूद पढ़िए, कसरत से दरूद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पढ़िए। क्या होगा, वयुगफिरु लका ज़म्बक, अल्लाह रब्बुल आलमीन आपके गुनाहों को माफ़ कर देंगे। यही नहीं, अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन आप पर रहम करे, अगर आप चाहते हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन आप पर मेहरबान हो जाए, जैसा कि बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि हम बहुत परेशान हैं, अल्लाह रहम ही नहीं कर रहा, अल्लाह मेहरबान ही नहीं हो रहा है, अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह आप पर मेहरबान हो जाए, अल्लाह आप पर रहमत नाजिल करे, अल्लाह आप पर रहम करे, आप कसरत से दरूद पढ़िए। जैसा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, मन सल्ला अलैया सलातिन वाहिदतिन सल्लल्लाहु अलैहि अशर सलावात, जो बंदा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक मर्तबा दरूद पढ़ता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उस पर 10 रहमतें नाजिल करते हैं। अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह की रहमतें आप पर नाजिल हो, अल्लाह आप पर मेहरबान हो जाए, कसरत से दरूद पढ़िए, कसरत से दरूद पढ़िए।
अब आइए ज़रा आगे चलते हैं। हमने दो बुनियादी बातें जान ली। जुमा के आदाब में से पहला अदब यह है कि जुमा के दिन हमें मस्जिद में जल्दी पहुँचना चाहिए। दूसरी बात जो हमने जानी वो ये कि जुमा के दिन कसरत से दरूद पढ़ना चाहिए। अब आइए एक और तीसरी बात जानते हैं। जुमा के आदाब में से एक अदब ये भी है कि जुमा के दिन सूरतुल कहफ की तिलावत करना चाहिए, सूरतुल कहफ को पढ़ना चाहिए। आइए जानने की कोशिश करते हैं कि अगर कोई बंदा सूरतुल कहफ की तिलावत करता है फ़ायदा क्या मिलेगा। जाहिर सी बात है, इंसान जो भी काम करता है फ़ायदे के लिए करता है। जहाँ उसे फ़ायदा नज़र आया वहाँ वो उस काम में वो हाथ डाल देता है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने भी हर अमल के अंदर कोई ना कोई फ़ायदा रखा है, इंसान के लिए कोई ना कोई फ़ायदा रखा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किसी भी चीज़ को बेफ़ायदा या बेमाना पैदा नहीं किया है, फजूल पैदा नहीं किया है। लिहाजा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यह तालीम दी है कि अगर कोई बंदा सूरतुल कहफ की तिलावत जुमा के दिन करता है तो ये जुमा के आदाब में से है। अब करेगा फ़ायदा क्या मिलेगा, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान करते हैं। अबू दर्दा रज़ियल्लाहु अन्हु रावी हदीस है कि मन हफिज़ अशर आयातिन मिन अव्वल सूरतुल कहफ़ उसीम मिन अद्दज्जाल। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स सूरे कहफ की 10 शुरू की 10 आयतें याद कर लेता है, जो बंदा सूरतुल कहफ की शुरू की 10 आयतें हिफ्ज कर लेता है, उसकी तिलावत करता है, जुमा के दिन पढ़ता है, क्या फ़ायदा मिलेगा, उसीम मिन अद्दज्जाल, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे दज्जाल के फितने से महफूज रखेगा। हम और आप जानते हैं, हम और आप इस बात से बखूबी वाकिफ है कि दज्जाल क़यामत से पहले आएगा, वो मुसलमानों को, वो मोमिनों को, वो लोगों को फितनों में मुब्तला करने की कोशिश करेगा, वो मोमिन से वो काफिर बनाने की कोशिश करेगा, इस्लाम से वो मुर्तद करने की कोशिश करेगा। अगर ऐसे दौर में अगर आप साबित कदम रहना चाहते हैं, दीन पर कायम रहना चाहते हैं, शरीयत पर कायम रहना चाहते हैं, तो आप लोगों के पास एक ही इलाज है, एक ही तरीक़ा है। वो तरीक़ा क्या है, सूरतुल कहफ की इब्तदाई 10 आयतों को हिफ्ज कर लीजिए, उनकी ज़्यादा से ज़्यादा जुमा के दिन तिलावत कीजिए। क्या होगा, उसीमा मिन अद्दज्जाल, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया, अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे बंदे को दज्जाल के फितने से महफूज रखेगा। अगर आपकी तमन्ना है कि अल्लाह हमें दज्जाल के फितने से महफूज रखे, जैसा कि अल्लाह के नबी सल्लम अक्सर ये दुआएं किया करते थे, अल्लाहुम्मा इन्नी औजु बिका मिन अज़ाबिल क़ब्र व औजु बिका मिन फितनति दज्जाल, कि अल्लाह मुझे फितने दज्जाल से महफूज रख। तो अगर हम भी चाहते हैं कि अल्लाह हमें फितने दज्जाल से महफूज रखे, सूरतुल कहफ की इब्तदाई 10 आयतों को याद कीजिए, उसकी जुमा के दिन तिलावत कीजिए। ज़रा आगे चलते हैं। ये तो पहला फ़ायदा हुआ कि अगर हम सूरतुल कहफ की तिलावत करेंगे, ये जुमा के आदाब में से है। अब फ़ायदा क्या मिलता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन दज्जाल के फितने से महफूज रखेगा। अब दूसरा फ़ायदा भी जान लीजिए, अगर कोई बंदा सूरतुल कहफ की तिलावत करता है, सूरतुल कहफ को पढ़ता है, फ़ायदा क्या मिलेगा, मन क़रअ सूरतुल कहफ फ़ी यौमिल जुमअति अज़ा लहू मिनन नूर मा बैनल जुमअतैन, कि जो शख्स सूरतुल कहफ को जुमा के दिन तिलावत करता है, सूरतुल कहफ की जुमा के दिन तिलावत करता है, सूरतुल कहफ को पढ़ता है, क्या होगा, अज़ा लहू मिनन नूर मा बैनल जुमअतैन, अल्लाह रब्बुल आलमीन दो जुमा के लिए उस पर नूर को नाजिल कर देते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन उस पर ईमानी रूहानी ताजगी को नाजिल कर देते हैं। अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन दो जुमा के लिए आप पर नूर को नाजिल कर दे, अगर आप चाहते हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको ईमानी रूहानी ताजगी अता करे, तो आप लोगों को चाहिए कि आप जुमा के दिन सूरतुल कहफ की तिलावत कीजिए। ये था जुमा के आदाब में से एक अदब जिसका हम लोगों को ख्याल रखना चाहिए, लिहाज रखना चाहिए। अब आइए एक और चीज़ जानते हैं। जब भी जुमा के दिन मस्जिद में पहुँचे, दो रकात पढ़े बगैर बैठना नहीं चाहिए। आज हम अपने माशरे में देखते हैं, कबले इसके कि मैं इसकी बात की वजाहत करूँ, उससे पहले बात जान लीजिए, हम अपने माशरे की मस्जिदों में देखते हैं, अपने सोसाइटी की मस्जिदों में देखते हैं, जुमा के दिन जो लोग आते हैं, जो लोग ताखिर से आते हैं, वो लोग क्या करते हैं, फ़ौरन बैठ जाते हैं, जहाँ जगह मिल गई वहाँ बैठ जाते हैं। उन लोगों को चाहिए, क्या चाहिए, कि जब कभी भी जुमा के दिन मस्जिद में पहुँचे, चाहे वो जल्दी पहुँचे या ताखिर से पहुँचे, दो रकात पढ़े बगैर बैठना नहीं चाहिए। जैसा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान करते हैं, रावी हदीस हज़रत अबू क़तादा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं, इज़ा दखल अहदुकुमुल मस्जिद फलयरका रकअतैन क़ब्ल अन यजलिस। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया, इज़ा दखल अहदुकुमुल मस्जिद, जब तुम में से कोई शख्स जुमा के दिन मस्जिद में दाखिल हो, तो उसे क्या करना चाहिए, फलयरका रकअतैन,
कम से कम दो रकात पढ़ लेना चाहिए क़ब्ल अन यजलिस, बैठने से पहले। लिहाजा ये बात हम लोगों को वाज़े हो जाती है, ये बात हम लोगों के सामने साफ़ तौर पर वाज़े हो जाती है कि जुमा के दिन हम जुमा के आदाब में से एक अदब ये भी है कि जुमा के दिन हम जब मस्जिद में पहुँचे तो सबसे पहले इस बात का ख्याल रखना चाहिए, इस बात को ध्यान में रखना चाहिए कि बैठने से पहले दो रकात नमाज़ पढ़ लें। बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि खुतबा शुरू है, खुतबा ख़त्म होने को है, क्या करें। तो उन लोगों को चाहिए कि दो रकात जो पढ़ रहे हैं आप मुख्तसर पढ़िए, आप छोटी पढ़ लीजिए, इसका नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया है, इसकी तालीम दी है। आइए आगे जानने की कोशिश करते हैं। दो रकातों का अहतमाम कीजिए मगर मुख्तसर पढ़ लीजिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान करते हैं, सही मुस्लिम की रिवायत है, रावी हदीस हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु है, वो बयान करते हैं, इदा दखल अहदुकुम यौमुल जुमअति वल इमामु यखतुब फलयरका रकअतैन वल यतजव्वज फीहिमा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया कि तुम में से जो शख्स मस्जिद में दाखिल हो जुमा के दिन तो उसे क्या चाहिए, और देखे वल इमामु यखतुब, इमाम को देख रहा है कि इमाम खुतबा दे रहा है तो खामोशी से बैठना नहीं चाहिए बल्कि क्या करना चाहिए, फलयरका रकअतैन, दो रकात पढ़ लेना चाहिए, वल यतजव्वज फीहिमा, मुख्तसर ही सही पढ़ लेना चाहिए। तो इन दोनों बातों से, जो पहली बात मैंने जिक्र की कि जुमा के दिन जब मस्जिद में दाखिल हो तो हमें दो रकात पढ़ लेना चाहिए, वहीं दूसरी तरफ अगर वक्त कम है या इमाम खुतबा दे रहा है, आपको नसीहत जो सुनना है तो आप लोगों को चाहिए आप मुख्तसर ही सही दो रकात पढ़ ले। अब आइए आगे चलते हैं। जुमा के दिन आदाब में से एक अदब जिसका हम लोगों को ख्याल रखना है, लिहाज रखना है, वो है खुतबे जुमा को तवज्जो के साथ सुना जाए, खामोशी से सुना जाए। रावी हदीस हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु है, वो बयान करते हैं, सही बुखारी की रिवायत है, इदा कुल्त लिसाहिबिका यौमुल जुमअति अनसिब वल इमामु यखतुब फ़क़द लगौत, कि जो शख्स जुमा के दिन, इदा कुल्त लिसाहिबिका यौमुल जुमअति, जब कोई शख्स जुमा के दिन किसी को कहता है अनसित, खामोश हो जा, हालांकि देख रहा है कि खुतबा जुमा चल रहा है, लोगों को नसीहत की जा रही है, कुरान और हदीस की बातें बताई जा रही है, इमाम खुतबा दे रहा है ये मालूम है, उसके बावजूद वो लोगों में से कोई अगर बात कर रहा है, कोई हरकतें कर रहा है, कोई बंदा ये कहता है अनसित, खामोश हो जा, या इशारा भी करता है तो क्या होगा, वल इमाम यखतुब फ़क़द लगौता, देख रहा है कि इमाम खुतबा दे रहा है उसके बावजूद वो इशारतन या ज़बान से कह रहा है खामोश हो जा, तो उसने क्या किया, फ़क़द लगौता, उसने बेहुदा अमल किया, उसने बुरा काम किया। लिहाजा हम तमाम लोगों को चाहिए कि जब जुमा के दिन मस्जिद में आए तो पूरी तवज्जो के साथ खुतबे को सुना जाए, खुतबे को खामोशी से सुना जाए। अगर कोई हरकतें कर रहे हैं, कोई बातचीत कर रहा है, हमें उसकी तरफ ध्यान नहीं देना चाहिए, अपने जुमा को बर्बाद नहीं करना चाहिए, अपने जुमा के जो आदाब है उनका हमें ख्याल रखना चाहिए, लिहाज रखना चाहिए। यही नहीं, आप लोग ये भी जान लीजिए, आप लोग ये भी जान लीजिए कि जुमा का दिन जो होता है वो बख्शिश का दिन होता है, वो मग़फ़िरत का दिन होता है, जैसा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया, मन तवज़्ज़अ फ़अहसनल वुज़ू थुम्मा अतल जुमअति وأنصت غفر له ما بينه وبين الجمعتين। अल्लाह के नबी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया, मन तवज़्ज़अ फ़अहसन अलवुज़ू, जो शख्स वज़ू करे, और कैसा वज़ू करे, अच्छी तरह से वज़ू करे। अच्छी तरह से वज़ू करने का मतलब ये है जिस तरह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वज़ू करने की तालीम दी है उसी तरह से वज़ू करे, उसको कहते हैं अच्छी तरह से वज़ू करना। जो शख्स वज़ू करे और अच्छी तरह से वज़ू करे और क्या करे, ثُمَّ أَتَى الْجُمْعَةَ, नमाज़ जुमा के लिए पैदल चल कर आए, और खुतबे को क्या करे, खामोशी से सुने, व अनसत, और किसी को खामोश रहने के लिए नहीं कहता है, किसी को बेहुदा हरकतें करते हुए देखकर इशारतन या ज़बान से खामोश रहने की तलकीन नहीं करता है, खुतबे को खामोशी से सुनता है। फ़ायदा क्या मिलेगा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया, गुफिर लहु मा बैनहु व बैनल जुमअतैन, दो जुमा के दरमियान होने वाले उसके गुनाह माफ़ कर दिया जाते हैं। अल्लाहु अकबर, कितनी बड़ी खुशी की बात है, कितनी बड़ी सआदत की बात है। हम जिस माशरे में रहते हैं, जिस सोसाइटी में रहते हैं, अगर बच्चे आवाज़ें कर रहे हैं हम फौरन उन्हें इशारतन डांटते हैं, हम उन्हें ज़बान से या इशारतन हम डांटते हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि हम अपने अगर हम इस तरह की हरकतें कर रहे हैं गोया हम अपने जुमा को बर्बाद कर रहे हैं। लिहाजा हम लोगों को इस तरफ ध्यान देने की ज़रूरत है। इसी तरह जुमा के आदाब में से एक अदब ये है जो आखिरी है, मैं जिक्र करने जा रहा हूँ, जो कि अहम भी है। आज हम अपने माशरे में देखते हैं, अपनी सोसाइटी की मस्जिदों में देखते हैं, एक तो बहुत सारे लोग लेट आते हैं,
और क्या करते हैं, जो लोग, जो शख्स बैठा हुआ होता है या जो बच्चा बैठा हुआ होता है उसे उठा देते हैं, उसकी जगह पर बैठ जाते हैं। ये जुमा के आदाब के ख़िलाफ़ है, ये जुमा के आदाब के ख़िलाफ़ है, इसका हमें ध्यान रखना चाहिए, इसका हमें लिहाज रखना चाहिए। अगर आपको इतना ही अहम लगता है, इतना ही आपको अच्छा लगता है कि मस्जिद में आकर आपको खुतबा सुनने का अच्छा लगता है, तो आप लोगों को चाहिए कि आप मस्जिद में जल्दी आए, आप जल्दी आए और आगे बैठिए, किसी बैठे हुए शख्स को या बच्चे, जो बैठा हुआ बच्चा है उसे उठाकर उसकी जगह बिल्कुल ना बैठे, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे मना फरमाया है। जैसा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया, रावी हदीस अब्दुल्लाह बिन उमर रदियल्लाहु अन्हु, सही बुखारी की रिवायत है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन युकीम अर्रजुल अखाहु मिन मक़अदिही व यजलिस फीही। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात से, इस अमल से मना फरमाया है कि अगर तुम्हारा कोई मुसलमान भाई किसी जगह बैठा हुआ है उसे उठाकर उसकी जगह नहीं बैठना चाहिए। लिहाजा हम तमाम लोगों को इस तरफ तवज्जो देने की ज़रूरत है, इस तरफ ध्यान देने की ज़रूरत है। आखिर में अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है, अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम लोगों को जुमा के आदाब का, जुमा के आदाब का ख्याल रखने की, जुमा के आदाब का लिहाज रखने की अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको तौफीक दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है, अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों को जुमा के दिन बकसरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजने की तौफीक दे। आमीन। व आखिर दुआ हम अन अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।